ये आवाज सुनी है? जब हम बहुत ही साइलेंट जगह पे रहते हैं, मतलब जहाँ पे बाहर का शोर शराबा आने का कोई भी चांस ना हो, शहर के शोर शराबे से एकदम दूर, वहाँ पे बहुत सारे लोगों को एक अजीब सी लगातार साउंड सुनाई देती है। बहुत ही लो फ्रीक्वेंसी साउंड, जिसका सोर्स कोई भी नहीं ढूंढ पाता और जिसे वो लोग बंद भी नहीं कर पाते हैं। और अगर आपने भी आज तक ऐसे किसी साउंड को सुना है कहीं पे आराम से बैठे हुए, तो आप दुनिया के उन 2% लोगों में आते हैं जिन्हें ये आवाजें सुनाई देती है। साइंटिस्ट इन आवाजों को द हम नाम से जानते हैं और इसका अब तक कोई स्पष्ट एक्सप्लेनेशन नहीं मिला। और आज के इस वीडियो में मैं इसी के बारे में आपको बताऊंगा। द हम साउंड को सुने जाने की स्टोरीज 1970s से शुरू हुई, जब कुछ लोगों ने इस साउंड को सुने जाने की कंप्लेन की। उन कंप्लेंट्स के बारे में पता चलने के बाद एक मैगजीन कंपनी ने एक सर्वे कराया, जिसमें उन्होंने पूछा कि कितने सारे लोगों को ये साउंड सुनाई देती है। उसके बाद 100 से ज्यादा लोगों ने अपनी अपनी कहानियां बताई कि किसी किसी समय उन्हें भी इस साउंड का एक्सपीरियंस होता है। और ये साउंड लोग तभी सुनते हैं जब वो शहर के शोर शराबे से दूर किसी एकांत जगह पे होते हैं। और ऐसी आवाजें लगातार आने के कारण बहुत सारे लोगों को इससे बहुत ज्यादा परेशानी होती है। लेकिन बहुत सारे डॉक्टर्स और रिसर्चर्स इन सभी बातों को नकार देते हैं और बोलते हैं कि ये सिंपल कोई हियरिंग बीमारी है। लेकिन बहुत सारे रिसर्चर्स ने इसे एक्सप्लेन करने की भी कोशिश करी है। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के हमारे आसपास ट्रैवल करने के कारण आती हुई आवाजें होंगी। इन साउंड्स को सुना जाना इंडस्ट्रियलाइजेशन से कनेक्टेड हो सकता है, क्योंकि इंडस्ट्रीज के आने के कारण हमारे हर तरफ मशीन्स के साउंड घूमते रहते हैं और उनमें से कुछ साउंड वेव्स लगातार इस पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में घूमते रहे होंगे। ये तो हुए साइंटिफिक एक्सप्लेनेशंस, लेकिन कुछ लोग इसे कुछ अलग नजरिए से देखते हैं। उनका मानना है कि ये लोग अर्थ के सेंटर में हो रहे मूवमेंट से प्रोड्यूस होने वाली साउंड वेव्स को सुन पा रहे हैं, क्योंकि इसी प्रकार की कुछ साउंड अर्थक्वेक आने से पहले भी सुनाई देती है। लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं हमारे अगल बगल में जो स्पिरिट्स हैं, ये उन सभी की आवाजें हैं जो कि सिर्फ इन्वायरमेंटली सेंसिटिव लोग सुन पाते हैं। हालांकि इन सभी बातों को कभी कोई प्रूफ नहीं कर पाया, लेकिन ये एक बात तो प्रूव हो चुकी है कि ये साउंड बहुत सारे लोगों ने सच में सुनी है। और हो सकता है कि आप में से भी कुछ लोगों ने रात की शांति में ऐसी आवाजों को सुना होगा। लेकिन इसका कारण क्या है, ये अब तक कोई नहीं बता पाया। आप इसका पता लगाइए। तब तक ऐसे ही एक और बहुत ही मजेदार और रहस्यमय कहानी के साथ हम फिर नॉलेज भूमि पे मिलेंगे।